हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल सहगल एजुकेशन में। आज मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ सीक्रेट टिप्स ऑफ सीजीएल। मतलब सीजीएल के लिए मैं आपको सीक्रेट टिप्स बताने जा रहा हूँ। वो भी आज आपको मेरा एक स्टूडेंट बताएगा कि किस तरीके से हम टाइपिंग करें, क्योंकि अब सिर्फ 4 दिन शेष रह गए हैं सीजीएल एग्ज़ाम के लिए। तो आज मैं आपको इसी के बारे में बताने जा रहा हूँ। तो चलिए अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। स्वागत है आप सभी का सहगल एजुकेशन में। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं, एसएससी सीजीएल 2022 मेंस एग्जाम हमारे 2 दिसंबर 2023 से 7 दिसंबर 2023 तक है। तो दोस्तों, ऐसे में हमारे एग्ज़ाम के साथ टाइपिंग टेस्ट होने वाला है। तो बहुत सारे बच्चे, बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज हैं टाइपिंग को लेके कि क्या होगा, कैसा होगा। वो अभी भी सोच नहीं पा रहे हैं कि कैसा उनका एग्ज़ाम जाएगा। तो दोस्तों, अभी हमारे पास 4 दिन है। मैं आपको बताऊं कि हमारे पास काफ़ी सॉफ्टवेयर है ऑनलाइन, जैसे कि आरकेसी टाइपिंग सॉफ्टवेयर है। इस पे आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो दोस्तों, सिंपली आप इस सॉफ्टवेयर को अपने कंप्यूटर, अपने फ़ोन में डाउनलोड कीजिए और प्रैक्टिस कीजिए। तो एक प्रैक्टिस सेट मैं आपको देख के बताऊँगा कि देखिए कैसे इसकी टाइपिंग आती है। आपको इसमें से ये इंटरफेस आएगा। देन आपको इसमें सेलेक्ट करना है, सेलेक्ट मंथ कौन सा है। आप फरवरी में टाइपिंग कर रहे हैं, फरवरी टाइप सेलेक्ट कीजिए। आप कोई भी टेस्ट इसमें से, वो जो इसमें क्या है, डेली पर्पज से टेस्ट आते हैं, तो आपको डेली उनकी सेक्शन आईडी ये रखी है, आप सेलेक्ट कर सकते हैं और अपना टेस्ट स्टार्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों, मैं इसमें से एक टेस्ट सेलेक्ट कर रहा हूँ, ये वाला। तो इसमें देखिए आपको ऑटोमेटिकली आपकी टाइपिंग आ जाएगी कि आपकी जो आपका टाइपिंग का ड्यूरेशन है वो 15 मिनट का है। तो आप यहाँ पे आके टेस्ट कर सकते हैं। स्टार्ट। देखिए, इसमें आपको अगर लैपटॉप पे आप कर रहे हैं तो आपको ब्लू वाली पे टिक करना है, और इसमें आपको मोबाइल बेस के लिए भी नीचे दे रखा है। ये इसका न्यू फीचर है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, मैंने 44 सेकंड पहले ही फिनिश कर लिया है। इसमें आपका हो सकता है कि एक भी लाइन छूट जाए। तो दोस्तों, आपको पॉइंट टू पॉइंट एक बार देख के एक बार पैराग्राफ रीचेक कर लेना है। अगर आप पहले टाइप कर लेते हैं कि आपकी कोई लाइन छूटी तो नहीं है, आप इसमें लाइन काउंट कर सकते हैं। ठीक है, देखिए, जैसे कि मैं अपनी लाइन काउंट कर दूँ, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 28 लाइन है। तो दोस्तों, इसमें गिनते हैं आप कितनी है। देखिए, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26। तो दोस्तों, इसमें ज़्यादा लाने क्योंकि इसमें ज़्यादा थोड़ा लिखा हुआ है। तो देखिए, इसमें मेरा नाम आ रहा है। इसमें देखिए मेरी एक्यूरेसी आ रही है कि मैंने कितना टाइप किया है। देखिए, मैं आपको अपनी परफॉर्मेंस दिखाता हूँ। सीजीएल परफॉर्मेंस में आप जाएंगे, सबसे पहले आप देखेंगे मैंने इतनी की स्ट्रोक टाइप की हैं। ठीक है, और मेरी ग्रॉस स्पीड आई है 26 की, नेट स्पीड आई है 25 की। ठीक है दोस्तों, तो देखते हैं अपना रिज़ल्ट क्या रहा है। देखिए, ये रिज़ल्ट रहा है। मैंने 2000 की आपको डिप्रेशन करनी होती है, मैंने उसमें से 1939 की डिप्रेशन की है। मैंने करेक्ट वर्ड टाइप किए हैं 374, और मेरा एक्स्ट्रा वर्ड एक टाइप हो गया। मेरे इनकरेक्ट वर्ड है 20। तो दोस्तों, मेरी ग्रॉस स्पीड है वो 26 वर्ड पर मिनट की है, नेट है 25 की। अगर आप जनरल कैटेगरी से 95% लेके आते हैं तो आप बिल्कुल सेलेक्ट होंगे टाइपिंग में। और अगर आप ओबीसी कैटेगरी से हैं तो आपको 7% का एरर रिलैक्सेशन है, मतलब कि आपको 93% एक्यूरेसी लानी होगी। देन अदर कैटेगरी के लिए आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन। तो दोस्तों, देखिए, इसमें लास्ट में नीचे पैराग्राफ भी दिखाया जाता है कि मैंने क्या गलती की थी। आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, ये आपका पैराग्राफ है जो आपको टाइप करना था। ये मेरा पैराग्राफ है जो मैंने टाइप किया है। तो देखिए, मैंने क्या गलती करी है। मैंने एक ये गलती करी है, एक ये गलती करी है, और छोटी छोटी मिस्टेक्स हो जाती हैं जो आपको। और देखिए, ये वाली लाइन है, ये वाली लाइन में भूल गया था। इसकी वजह से मेरा इतना एरर आया है। मेरा टाइम बच जाता, मैं टाइप कर सकता था, बट ये है कि इसमें आपको ये ध्यान रखना है। ठीक है, तो दोस्तों, ये वीडियो यहीं तक थी। थैंक यू। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।
थैंक यू।